Hello everyone, this is class 10 poetry. Two chapters have been ended. Now it is the term for the third chapter, the village song. This poem is composed by the great Indian poet Sarojini Naidu. She has been rewarded by the nickname the Nightingale of India. Now I am telling something about this poem. In this poem, there is a conversation between a mother and her girl. The girl whose marriage is going to be held, and she wants to go into the laps of nature. She wants to leave everything, the pleasure of this world, because she knows that after every happiness, sorrow comes. Now let's start. In the first stanza, the mother is asking to the girl, where are we going? The first stanza, honey child, whither are you going? Would you cast your jewels all to the breezes blowing? Would you leave the mother who on golden grain has fed you? Would you grieve the lover who is riding forth to wed you? हनी चाइल्ड मीन्स प्यारी बच्ची. हुमा अपनी बेटी से पूछती है, हनी चाइल्ड प्यारी बच्ची, तुम कहाँ जा रही हो? वुड यू कास्ट योर ज्वेल्स ऑल टू द ब्रीज इज ब्लोइंग? क्या तुम अपने सभी रत्नों आभूषणों को इस बहती हुई हवा में फेंक दोगी? वुड यू लीव द मदर हु ऑन गोल्डन ग्रेन हैज़ फेड यू? क्या तुम अपनी माँ को छोड़ दोगी जिसने तुम्हें भोजन आदि खिलाकर तुम्हारा पालन पोषण किया है? हेयर गोल्डन ग्रेन मीन्स भोजन. वुड यू ग्रीव द लवर हु इज़ राइडिंग फोर्थ टू वेड यू? क्या तुम अपने प्रेमी को उदास करोगी जो घोड़े पर बैठकर तुमसे विवाह करने हेतु आ रहा है? देन द गर्ल इज रिप्लाइंग in the second stanza to her mother, Mother mine, to the world forest I am going, where upon the champa birds are blowing, to the coil haunted river Lycils, where lotus lilies glisten, the voices of the fairy folk are calling me, oh listen. वो लड़की अपनी माँ से कहती है, मेरी माता, टू द वर्ल्ड फॉरेस्ट आई एम गोइंग, मैं घने जंगलों में जा रही हूँ. वेयर अपॉन द चंपा वर्क्स द चंपा बर्ड्स आर ब्लोइंग, जहाँ चंपा की शाखाओं पर चंपा की कलियाँ हवाओं में हिल रही हैं. टू द कॉयल हॉन्टेड रिवर लाइसल्स वेयर लोटस लिलीज ग्लिसन, मैं उस नदी के उस टापू पर जा रही हूँ जहाँ कोयल की कूक सदैव गूंजती रहती है. वेयर लोटस लिलीज ग्लिसन, जहाँ कमल तथा कुमुदनी के पुष्प सदैव चमकते रहते हैं. कोयल हॉन्टेड मीन्स जहाँ कोयल की कूक सदैव गूंजती रहती है. रिवर नदी. आइसल्स मीन्स आइसलैंड एंड आइसलैंड मीन्स टापू. द नेक्स्ट लाइन, द वॉइसेस ऑफ द फेरी फॉल्क आर कॉलिंग मी, ओ लिसन, जरा सुनो, परियों का समूह मुझे बुला रहा है. नाउ देन द मदर इज अगेन ट्राइंग टू अंडरस्टैंड हर गर्ल. इन द थर्ड स्टैंजा, हनी चाइल्ड, द वर्ल्ड इज फुल ऑफ प्लेजर, of bridal songs and cradle songs and sandal scented leisure. Your bridal robes are in the loom, silver and saffron glowing. Your bridal cakes are on the hearth, oh whither are you going? प्यारी बच्ची, यह संसार सुखों से परिपूर्ण है. ब्राइडल सॉन्ग्स एंड क्रेडल सॉन्ग्स एंड सैंडल सेंटेड लेजर. ब्राइडल सॉन्ग्स मीन्स विवाह के समय पर गाए जाने वाला गीत. क्रेडल सॉन्ग्स मीन्स बच्चों को सुनाया जाने वाला गीत, लोरियाँ. सैंडल सेंटेड लेजर, वैवाहिक जीवन के आनंदपूर्ण क्षण. इस संसार में
विवाह के समय गाए जाने वाले गीत हैं, बच्चों को सुनाई जाने वाली लोरियां हैं और तथा विवाह के समय जो वैवाहिक जीवन के आनंदपूर्वक क्षण हैं वह भी इस संसार में हैं। यह संसार सुखों से भरा हुआ है। Your bridal robes are in the loom, silver and saffron glowing. तुम्हारी शादी की जो साड़ियाँ हैं वो बड़ी ही सावधानी पूर्वक बुनी जा रही हैं। सिल्वर एंड सैफ्रॉन ग्लोइंग, जिसमें चांदी और केसरिया रंग चमक रहा है। योर ब्राइडल केक्स आर ऑन द हर्थ, ओ वाइदर आर यू गोइंग। तुम्हारे शादी में जो भी पकवान होंगे वह सब सेके जा रहे हैं, बनाए जा रहे हैं। ओ वाइदर आर यू गोइंग, तुम कहाँ जा रही हो। हेयर इन द लूम मीन्स सावधानी पूर्वक बुने जा रहे हैं, और ऑन द हर्थ मीन्स बनाए जा रहे हैं, भट्ठी में है। द नेक्स्ट स्टैंजा, द गर्ल इज रिप्लाइंग टू हर मदर, the bridal songs and cradle songs have cadences of sorrow, the laughter of the sun today, the wind of death tomorrow, far sweeter sound the forest notes where forest streams are falling, O mother mine, I cannot stay the fairy folk are calling. In the last stanza, the girl is replying to her mother that bridal song means विवाह के समय गाए जाने वाले गीत और लोरियाँ क्रेडल सॉन्ग्स हैव कैडेंसेस ऑफ सारो। ये गीत के आरोह अवरोह हैं। आरोह अवरोह मीन्स राइज एंड फॉल इन द नोट्स ऑफ सिंगिंग। द लाफ्टर ऑफ द सन टुडे, द विंड ऑफ डेथ टुमारो। जो आज हास्य का सूर्य उदय हुआ है, कल वही मृत्यु रूपी हवाएं अवश्य चलेंगी। फॉर स्वीटर साउंड द फॉरेस्ट नोट्स वेयर फॉरेस्ट स्ट्रीम्स आर फॉलिंग, ओ मदर माइन आई कैन नॉट स्टे द फेरी फोल्क आर कॉलिंग। जो वन में झरने गिर रहे हैं उसकी आवाज़ इन ब्राइडल सॉन्ग्स और क्रेडल सॉन्ग से कहीं अधिक मधुर है। इसलिए हे मेरी माता, मैं यहाँ नहीं रुक सकती। द फेरी फॉल्क आर कॉलिंग, परियों का समूह मुझे बुला रहा है। एंड नाउ द लाइन, द लाफ्टर ऑफ द सन टुडे, द विंड ऑफ डेथ टुमारो। दिस इज़ वेरी mysterious line, because in this line the poet Sarojini Naidu writes only one line, but its meaning is infinite. Now I am going to tell you about this poem, the central idea of this poem. Listen it carefully. The theme of this poem is a comparison between the world of human beings that abounds in material pleasures and the world of nature that is contrary to it. It means जो इस कविता का मुख्य विषय है वो भौतिक संसार और प्राकृतिक में अंतर है। In this poem, the mother represents the material world and her girl represents the natural world. The mother represents some features of this material world, that bridal song, cradle song, sandal scented laser etc. It implies marriage, birth in children and etc. And the daughter represents the world of nature, the blossoms of champa, the island in the river resounding with cuckoo's cooing, gurgling of streams attract her. She knows that laughter and all the songs will end in sorrows, because after every happiness sorrow comes. It is definitely, that's all.